हेलो फ्रेंड्स, मैं इंजीनियर वीरेंद्र विश्वकर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल वी बिल्ड हाउसिंग में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज हम बात करने वाले हैं लोड्स के बारे में। अक्सर आप लोग जब बीम, कॉलम या स्लैब के बारे में बात करते हैं, यानी कि जब हम मकान बना रहे हैं अपना, तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बीम, कॉलम और स्लैब। उनकी पोजीशंस, उनकी डिस्टेंस, उनका स्पान कितना है, ये सभी जब भी हम बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ रहती है, इसको हमें कितनी दूरी पर रखना है, उसके बाद इसका हम साइज़ क्या दे सकते हैं। यानी कि मैं सबसे पहले बात करूं तो स्लैब की थिकनेस कितनी दे सकते हैं हम। बीम की बात करें तो बीम का जो साइज़ है, यानी कि उसकी मोटाई कितनी दे सकते हैं, कितनी दूरी पर हम कॉलम दे सकते हैं, और कॉलम की मोटाई यानी कि उसका जो सेक्शन है कितना दे सकते हैं, जैसे कि 9/12, 9/15 हम कितना दे सकते हैं, किस हिसाब से देते हैं। ये एक बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग होता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है 99% लोगों को। जो इंजीनियर्स है वो इस चीज़ को समझते हैं कि ये कैसे निकाला जाता है। मैं आपको बता दूं कि ये एक पर्टिकुलर डिज़ाइन के अनुसार निकाला जाता है, जिसमें ये सभी चीज़ें जो है लोड्स पर डिपेंड करती है। आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि लोड्स क्या होता है। इसे हम एक जनरल तौर पर और एक मोटे तौर पर समझने की कोशिश करेंगे कि आप लोड्स को किस तरह से समझ सकते हैं। सबसे पहले जो बिल्डिंग्स में वर्क होता है, मैं उसके हिसाब पे समझा देता हूं आपको एक छोटी सी बात, उसके हिसाब से आप समझ सकते हैं, और लोड जो है उसको मैं उसके बाद डिस्क्राइब कर दूंगा। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, जो हमारा कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट होता है, तो कंस्ट्रक्शन वर्क हम जब स्टार्ट करते हैं तो इसे हम नीचे से स्टार्ट करते हैं। यानी कि आपका सबसे पहले प्लानिंग होगा, उसके बाद आपका अर्थ वर्क इन एक्सकवेशन होगा, यानी कि नींव की खुदाई। जब आपकी नींव की खुदाई होगी उसके बाद फाउंडेशन बनेगी। फ्रेंड्स, जब फाउंडेशन आपकी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद हम विचार करते हैं कि हमें कॉलम्स क्या साइज का देना है, कितनी दूरी पर देना है। ये सभी बातें हमारी फाउंडेशन के साथ ही आती है जब हम लेआउट डालते हैं। अब जैसे कि हम फाउंडेशन स्टार्ट कर दिए, वर्क लेआउट का वर्क हमने स्टार्ट कर लिए और हमारा फाउंडेशन के बाद कॉलम भी खड़ा हो गया, तो उसके बाद फिर हमारी बात आती है नेक्स्ट कि हम जो प्लिंथ बीम देंगे। बीम दो टाइप्स की होती है, एक स्लैब बीम और एक प्लिंथ बीम। मैं सबसे पहले बात कर रहा हूं यहाँ पर प्लिंथ बीम के बारे में। जब हम प्लिंथ बीम देते हैं तो प्लिंथ बीम में हम साइज वगैरह देखते हैं, उसके बाद हमारा वर्क आ जाता है, ब्रिक वर्क करते हैं हम, फिर डीपीसी देते हैं और हमारा यहाँ पर सुपर स्ट्रक्चर स्टार्ट होता है, जिसमें हमारे ब्रिक वर्क आते हैं, फिर डोर, विंडो, बहुत सारी डिटेल्स आती है, और आपके घर जो है उसके कमरे आप बनाना स्टार्ट करते हैं कि हमें कौन से कमरे कहाँ देना है, हॉल कहाँ देना है, किचन कहाँ रहेगा। ये सभी बातें इस चीज़ पे आ जाती है। वॉल 4 इंच देना है या 8 इंच, 9 इंच की देना है, ये सभी चीज़ें जो है आ जाती इस चैप्टर में। उसके बाद हमारी फिर आती है बीम, जो कि स्लैब बीम होती है। उसके बाद हमारा स्लैब, ये हमारी एक कंस्ट्रक्शन की प्रोसेस है। लेकिन हम जो लोड्स की बात कर रहे हैं, ये बीम, कॉलम और स्लैब को हम कैसे निकालते हैं, साइज कैसे निकालते हैं, तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम जब डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं तो हम वर्क को ऊपर से स्टार्ट करते हैं। अब इसको एक चीज़ आप इस तरह से समझ सकते हैं कि हम जब सबसे पहले डिज़ाइन करता है, या फिर कोई भी इंजीनियर सबसे पहले आपके कॉलम का साइज, फाउंडेशन का साइज अगर देखना चाहेगा तो वो सबसे पहले ये चीज़ देखेगा कि आपका जो स्लैब है वो कितने फ्लोर तक है, यानी कि कितनी मंजिल आपकी बिल्डिंग है। अगर सपोज दैट आप यहाँ पर मान लीजिए कि आपकी 3 या 4 मंजिल है, मैं यहाँ पर 3 मंजिल मान के चलता हूँ, यानी कि 3 फ्लोर तक। इसमें आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि आपका जो स्लैब है उसका लोड कितना है। जब स्लैब का लोड आएगा उसके बाद फिर बात आती है कि स्लैब पर लोड कितना है, यानी कि इस पर हमारे बहुत सारे लोड लगते हैं। इसके बाद मैं लोड के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक जनरल तौर पर ये समझ लीजिए आपकी जो लोड है वो स्लैब का आएगा, स्लैब पर बहुत सारे लोड रहेंगे, वो लोड्स आएंगे। उसके बाद स्लैब का लोड प्लस होगा बीम के साथ, और जो बीम का लोड है वो उसका सेल्फ लोड रहेगा, उसके साथ हम ऐड करते हैं स्लैब का लोड। और ये दोनों लोड जो है आते हैं हमारे कॉलम पर। जो कॉलम है उसका लोड आएगा नीचे, जो उसके सेकंड फ्लोर पर, यानी कि हमारा उसके नीचे वाली मंजिल पर जो स्लैब है उस पर ये सभी लोड आएंगे, यानी कि स्लैब प्लस बीम प्लस कॉलम, फिर उसके बाद वो स्लैब। अब वो स्लैब का भी कुछ लोड होगा,
उसके बाद ये सभी ऐड होंगे नीचे वाली बीम पे, उसके बाद फिर वो कॉलम पर, और इस हिसाब से कंटिन्यू चलते रहेंगे प्लस होते हुए। यानी कि ये चीज आप समझ सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन वर्क जो स्टार्ट होता है हमारा वो होता है नीचे से स्टार्ट, और जो हमारा इंजीनियरिंग वर्क है यानी कि प्लानिंग, डिजाइन, ये सभी हमारे स्टार्ट होते हैं ऊपर से। अगर आप परफेक्ट वर्क कर रहे हैं तो जब ये सभी लोड हमारे एक ग्राउंड फ्लोर तक आ जाते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज आती है कि ग्राउंड फ्लोर पे आ गए तो उसके बाद ये जो पूरे लोड हैं ये जाते हैं फाउंडेशन की ओर। जब ये लोड फाउंडेशन पे जाते हैं तो वहां से डिस्ट्रीब्यूट होते हैं हमारे सॉइल पर, और फिर सॉइल की कंडीशंस क्या है इस बात पर डिपेंड करती है कि ये लोड इतना ले पाएगी बिल्डिंग्स, यहाँ की सॉइल इस हिसाब से होगी जो उस लोड को रेसिस्ट कर पाएगी, रेस्ट ले पाएगी बिल्डिंग, या फिर आपने कुछ जगह देखे होंगे क्रैक्स वगैरह जनरेट होते हैं, ये सब इसी प्रॉब्लम्स की वजह से होते हैं। अब हम यहाँ पर ये लोड्स के बारे में जनरल चीज समझ लिए हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि लोड्स क्या होते हैं। लोड जो होते हैं हमारे 3 टाइप्स के होंगे जो हम सबसे पहले अभी समझने की कोशिश करेंगे। पहला हमारा वर्टिकल लोड, सेकंड होगा हमारा हॉरिजेंटल लोड, और थर्ड जो होगा हमारा लॉन्गिट्यूडनल लोड रहेगा। यहाँ पर इन लोड्स को अगर हिंदी में समझने की कोशिश करें हम तो एक रहेगा हमारा ऊर्ध्वाधर, यानी कि आपका जो खड़ा हुआ रहेगा 90 एंगल पर वो लोड रहेगा। सेकंड अगर हम बात करें यहाँ पर तो वो रहेगा हमारा लोड क्षैतिज लोड, यानी कि समानांतर, इसको आप कह सकते हैं, हिंदी में समझ सकते हैं। अगर इसमें कुछ थोड़ा सा कंफ्यूजन हो तो आप चेक भी कर सकते हैं। अगर हम थर्ड लॉन्गिट्यूडनल बात करें तो ये अनुदैर्ध्य लोड रहेगा। तो ये हमारे लोड हो जाते हैं 3 प्रकार के। यहाँ पर ये जो पॉइंट लोड और यूडीएल रहता है हमारा, यानी कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन लोड, उनकी बात एक जो बीम पर पड़ते हैं वो थोड़ी चेंज है क्योंकि वो हम डिजाइन के समय यूज करते हैं। हम यहाँ पर बात करेंगे अब अगर इनके अंदर आते हैं, जैसे कि स्लैब है आपका, स्लैब पर अगर एक्ट होते हैं तो हम कैसे पता करेंगे कि लोड कितना है। ये चीज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। जब हम लोड्स का पता करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास एक चीज आती है, वो है जो हमारे पास मटेरियल है उसका लोड, यानी कि सेल्फ वेट ऑफ स्लैब। जो स्लैब है उसका सेल्फ वेट कितना है, यानी कि उसमें जो कंक्रीट है, जैसे कि मैं बात करूं प्लेन सीमेंट कंक्रीट या रेनफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट। अगर मैं प्लेन सीमेंट कंक्रीट की बात करूं तो उसका 24 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूबिक उसका हमारा लोड रहेगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं रेनफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट की तो उसका भी रहेगा हमारे पास 24 किलो न्यूटन पर क्यूबिक मीटर। अब इसके बाद अगर जैसे कि हम ब्रिक वर्क कर रहे हैं तो एग्जांपल के तौर पर ब्रिक वर्क जो रहेगा हमारा तो उसकी रहेगी 18.8 किलो न्यूटन पर क्यूबिक मीटर। इस हिसाब से हम लोड देख लेते हैं कि हमारा लोड जो रहेगा वो कितना आ रहा है। इन सभी चीजों का जिसको नॉलेज होगा वो उस लोड को निकाल पाएगा। अब जब हमारा ये सेल्फ वेट ऑफ स्लैब निकल जाता उसके बाद हम लाइव लोड निकालते हैं। लाइव लोड कितना रहेगा हमारा, डेड लोड कितना रहेगा, उसके साथ स्नो अगर आ रहा है तो वहां स्नो लोड कितना रहेगा, विंड लोड कितना रहेगा, और भी इसमें बहुत सारे ऐसे लोड्स रहते हैं जिनको हम देखते हैं। और विशेष तौर पर हम जो देखते हैं वो है हमारा अर्थक्वेक लोड, कि इस पे अर्थक्वेक का कितना जोन है और अर्थक्वेक का लोड कितना आ रहा है। फ्रेंड्स इन सभी चीजों को देखने के बाद ही हम ये डिसाइड कर पाते हैं और ये जान पाते हैं कि ये हमें साइज कितना देना है। रेनफोर्समेंट जो एरिया ऑफ कंक्रीट रहेगा और एरिया ऑफ स्टील रहेगा वो हम कितना देंगे। इन चीजों के बिना अगर कोई भी इंजीनियर चाहे तो ये चीज नहीं बता सकता, ना ही निकाल सकता है, या फिर उसको एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए। उस हिसाब से वो ये चीजें आपको बता सकता है कि आपका ये लोड है या फिर ये साइज है ये कितना आएगा। उसके बाद इनमें एक चीज और लास्ट में मैं बताना चाहूंगा कि थोड़ा जो चेंज आएगा वो एक चीज पे आता है कि आपकी बिल्डिंग जो है वो किस पर्पज से बनाई जा रही है। फ्रेंड जो आपकी बिल्डिंग है वो अगर रेसिडेंशियल पर्पज से बनाई जा रही है तो उसके हिसाब से कैलकुलेशन होता है हमारा लोड्स का। उसके बाद अगर ये आपकी कॉमर्शियल बिल्डिंग है तो इसका हम उस हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे कि लोड कितना आ रहा है कॉमर्शियल यूजेस के हिसाब से। वो भी कॉमर्शियल यूजेस आप करेंगे तो किस हिसाब से करेंगे, आप शॉप रख रहे हैं या फिर किसी हैवी मशीनरी को रखेंगे, आप मशीन्स को रखेंगे, कि कितना लोड आएगा, ये सारी चीजें इस पर डिपेंड करती है। उसके बाद अगर आपका ऑफिस है तो भी डिपेंड करता है कि ऑफिस में कितने एम्प्लॉय हो सकते हैं, स्पेस कितना है,
ये सारी चीजें देखने के बाद ही आप कह सकते हैं कि इस पर लोड कितना आएगा, और ये सारी चीजें देखते हैं उसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि आपका जो घर है वो सेफ है या नहीं है। यानी कि इसको आप ये कह सकते हैं कि ये हैंड्स ओके हैं या नहीं, क्योंकि अगर इस हिसाब से जो डिज़ाइन नहीं किए हैं तो उसको हम 99% थंब रूल के हिसाब से सेफ मानते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ये 100% बिल्कुल भी सेफ नहीं होता जब तक उसका एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर इंजीनियर डिज़ाइन ना करें और एक पर्टिकुलर तरीके से उसका पूरा डिजाइन निकालकर ना बताएं। ये चीज शायद आप मेरी इन बातों से अंडरस्टैंड होंगे। अगर आपको इसमें कुछ भी थोड़ा डाउट लगता है या फिर आप चाहते हैं कि इसमें मैं और भी कुछ एक्स्ट्रा बताऊं, या फिर मुझे इस पर पूरा एक वीडियो लेकर आना चाहिए जिसमें किस तरह से डिजाइन करते हैं बीम कॉलम, तो उसकी एक सीरीज लेकर आऊंगा मैं। आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं, या आपकी कोई राय हो इस पर या इस वीडियो पर तो आप मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं कमेंट्स करके। आप बिल्कुल आप अपना ओपिनियन रख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साइड में बेल आइकन है, उसे बिल्कुल प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।